कुकुर खांसी और निमोनिया। होम्योपैथी का लक्षण आधारित दृष्टिकोण डॉक्टर अनवर जमील सिद्दीक के क्लासरूम लेक्चर पर आधारित। प्रिय विद्यार्थियों, आज हम होम्योपैथी के एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत को समझेंगे। होम्योपैथी में हम कभी भी केवल बीमारी के नाम के आधार पर इलाज नहीं करते। हमेशा रोगी के लक्षण, चिन्ह और संपूर्ण अवस्था को देखकर दवा का चयन किया जाता है। आज का विषय है कुकुर खांसी और निमोनिया। कुकुर खांसी, वुपिंग कॉफ। कुकुर खांसी अधिकतर शिशुओं और छोटे बच्चों में पाई जाती है। इसके मुख्य लक्षण हैं: सांस लेते समय आवाज आना, छाती में कफ की घरघराहट, छाती में बहुत अधिक बलगम भर जाना, खांसी के बाद बच्चा थक जाता है। एंटामोनियम टार्टारिकम। कुकुर खांसी की एक प्रमुख दवा एंटीमोनियम टार्टारिकम है। इसके लक्षण इस प्रकार हैं: बच्चा बहुत अधिक नींद में रहता है, सुस्ती और कमजोरी रहती है, स्वभाव चिड़चिड़ा होता है, हल्का सा छूना या देखना भी सहन नहीं करता, छाती में बलगम की तेज आवाज होती है लेकिन कफ बाहर नहीं निकल पाता। ये दवा तब याद रखें जब कफ बहुत है लेकिन निकल नहीं रहा। अमोनियकम गमी। यदि बच्चा बहुत अधिक चिड़चिड़ा नहीं है लेकिन छाती में बलगम की आवाज साफ सुनाई दे रही है तो ऐसे मामलों में अमोनियकम गमी उपयोगी होती है। इस दवा से अक्सर 3 से 4 दिनों में अच्छा आराम मिल जाता है।